और कुछ बजा रहे जसपाल भाई और चिमटे खनका रहे मीन भैया। तो कैसे खाए के मटकी फोड़ दाई गाना तो इधर रखना है आई। वही गता हो गई गाना तो इधर रखना है आई। और हमारे सुपर रिकॉर्डिंग कर रहे वीरा भैया और कह रही अरे मैया पूछे कहाँ बताऊं अरे मैया पूछे कहाँ बताऊं अरे घर पे जाऊंगी तो माँ पूछेगी ये क्या करवा लाई तो क्या जवाब दूंगी।